इन पक्षियों की आवाजें सुनकर आप या तो हंसेंगे या डर के मारे भाग जाएंगे। पीहा, इसकी आवाज को स्लो मोशन में करने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज हो। व्हाइट बेल बर्ड, अब इसे सुनिए। जैसे ही ये अपनी आवाज निकालेगा तो आपको लगेगा जैसे कोई अलार्म या डोरबेल बज रही हो। लाफिंग कुकाबुरा, जब ये अपनी आवाज निकालता है तो ऐसा लगता है कि जैसे जंगल में कोई चुड़ैल जोर जोर से हंस रही हो। लून, अगर रात में ऐसी आवाज सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि ये आवाज किसी भूत की नहीं बल्कि लून की है। कीवी, इस छोटे से पक्षी की आवाज सुनकर तो शायद आप डर जाएं।